वेलकम बैक दोस्तों। आज हमारे पास है ये दो बॉक्सेस। हम करेंगे इन दोनों बॉक्सों का वस्त्राहरण। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं अपना बकचोदी। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं इन दोनों बॉक्सों को खोलने के बाद ये कुछ प्रोडक्ट बाहर निकले हैं। तो दोस्तों, बात करें तो हम इस बॉक्स की, तो इसके अंदर निकला है ये बैटरी ऑपरेटेड एब्रो ट्रिमर। तो इसको देखते हैं हम इसे। अब देख सकते हैं इसके अंदर है और ये है इसका लगाया गया, ऐसे लगता है। और ये देखिए दोस्तों, आप सुन सकते हैं इसके अंदर का साउंड। और इसके साथ में मिलता है ये चार्जिंग केबल और ये कुछ सामान है, और इसके साथ है ये ब्रश। बात करते हैं इसकी, तो ये कुछ हेयर रिमूवल क्रीम है। ये तो बाल उजाड़ने वाला है जी। यहाँ हम लोग बाल बढ़ाने पे पड़े हैं। कौन है ये चूतिया?